बेसिस पर रिलीज करने के लिए सुदर्शन क्रिया बहुत इफेक्ट कर रही है, इन्फ्लुएंस कर रही है। अच्छा, अब मेडिकल साइंस को भी अब ये पता लगने लगा है कि 99% रोग साइकोसोमेटिक है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के पेपर में उन्होंने डिक्लेयर किया कि एस्थमा, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, आर्थराइटिस, माइग्रेन, एनीथिंग इंक्लूडिंग कैंसर, ऑल ऑफ दीज आर साइकोसोमैटिक डिसीजेज, माने इमोशंस में से पैदा होने वाले रोग हैं। लेकिन उनको उसका निदान नहीं पता। सुदर्शन क्रिया के रेगुलर अभ्यास से ये जो सो कॉल्ड अनक्योरेबल डिसीजेज हैं वो भी क्योर हो रहे हैं। बिकॉज सुदर्शन क्रिया से जब मन ठीक रहता है, ज़्यादा हैप्पी रहता है, नेगेटिव इमोशंस से फ्री होता है, तो बॉडी भी अपने आप ही उसी तरह रिस्पॉन्ड करता है। सो फिजिकल लेवल पर भी, मेंटल लेवल पर भी, इमोशनल लेवल पर भी एंड स्पिरिचुअल लेवल पर, जैसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो हेल्थ का डेफिनेशन है, वेल बीइंग एट द फिजिकल, मेंटल, इमोशनल एंड स्पिरिचुअल लेवल्स, इन चारों लेवल्स पर सुदर्शन क्रिया के बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिजल्ट्स हैं। अगर आप उसका रिसर्च पेपर देखना चाहें तो आर्ट ऑफ लिविंग की वेबसाइट पर पूरा डिटेल है उसका। artofliving.org is the website, if you want, you can explore that. So, you know, हर व्यक्ति की जो बेसिक नीड्स हैं, अपने आप में सक्सेसफुल फील करना चाहता है अपने जीवन में, एट द यू नो रिलेशनशिप्स फील्ड में या प्रोफेशन में या स्पिरिचुअल फील्ड में, अंदर पूर्णता का अनुभव करना चाहता है। इन तीनों लेवल्स पर सक्सेसफुल होने के एकदम प्रैक्टिकल टेक्निक्स आर्ट ऑफ लिविंग कोर्स में देते हैं। दैट्स व्हाई इट हैज बिकम सो पॉपुलर वर्ल्ड ओवर। And I feel very proud to be a part of this organization. Almost 22 साल से मैं इस ग्लोबल हैप्पी फैमिली के साथ जुड़ा हुआ हूँ। इसके लिए अलग अलग प्रोग्राम्स डिजाइन किए, जैसे मैं लास्ट 3 दिन से इंदौर में एक कोर्स करा रहा हूँ जो स्पेसिफिकली डिजाइन है डिसीजन मेकर्स एंड लीडर्स ऑफ द सोसाइटी। आर्ट ऑफ लिविंग प्रोग्राम ही है, बट इट इज डिजाइंड फॉर या ओके। सो लेट्स डू फ्यू राउंड्स ऑफ भस्त्रिका। ऑल ऑफ यू नो व्हाट भस्त्रिका इज। ओके, सो आई विल टेल यू। So loose fists across your shoulders like this, both the hands of course. And when I say in, you go with a breathe breath, you go up, loosen your fists, yeah. And when I say count one, you come down, okay. This is done with a forceful breathing, okay. So it goes like this. So we'll close our eyes while doing that. Close your eyes. And when I say in, you all will together go up. Get your hands up. Loosen your fists. With a count, you will come down. Yeah? Okay. We'll do 3 rounds of it before he comes. Okay? Alright. Close your eyes. Take a deep breath in. And out. Wait. Not right now. I tell you. Once again, a simple deep breath in and out. Now come down, get set for Bhastrika, and with a forceful breathing in, one, in, two, open your eyes and see once, in, three, in, four, in, five, in, six, both the hands, in, seven, in, 8, in, 9, close your eyes, in, 10, in, 11, in, 12, in, 13, in,
in 40, in 50, in 60, in 70, in 80, in 90, in 20. Relax. Open palms on your thighs. Don't open your eyes, please. Just let your eyes be closed. And observe your breath, the rhythm of it. With eyes closed, get set for second round of Bhastrika. Let the eyes be closed. Take normal deep breath in. And let go. With forceful breathing all together. In one. In two. In three. In four. It's my honor and privilege to introduce Rishi Nitya Pratiji, a devout disciple of Sri Sri Gavi Shankar Ji. He is the director of programs and trustee in the Art of Living Foundation. He is a qualified chemical engineer, has had a successful corporate career, and was used to a lifestyle with fast bikes and doing gigs in musical bands. Until he discovered something deeply spiritual when he met Sri Sri Ravi Shankar Ji at the age of 21. He has been a part of Sri Sri's vision for more than 20 years. In his journey with the Art of Living, he has taught meditation and shared life-transforming practical wisdom to more than a million people across the globe so far. When it comes to Rishi Nitya Pragya Ji, only one word comes to my mind, which is energy, especially when he is on this stage and has a mic in his hand. Guruji, we belong to you. It's a classroom style. एक काम कर सकते हैं, is it possible for you? आप चेयर्स लेके आगे आ जाओ, is it fine? Please come. मैं 22 साल से ये आर्ट ऑफ लिविंग के कोर्सेज सिखा रहा हूँ दुनिया भर में,
एंड यू नो अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में, अलग अलग नेशंस में, अलग अलग कल्चर्स के साथ जुड़े हुए अमेजिंग लोगों से मिलता रहता हूँ. एंड यू नो ऊपर ऊपर की शायद ड्रेसिंग अप के एंड खाने पीने के एंड एक दूसरे से डील करने की जो ऊपर के तरीके हैं वो शायद दुनिया भर में थोड़े थोड़े से अलग हैं. लेकिन बियॉन्ड ऑल दोज सुपरफिशियल फॉर्मेलिटीज आई कॉल देम, हर इंसान की जो अंदर की जो जरूरत है वो दुनिया भर में कॉमन है ऐसा लगता है. द नीड टू बी हैप्पी, द नीड टू फील लव. नहीं अच्छा, मुझे आजकल जिस तरह का मैं एजुकेशन सिस्टम देख रहा हूं मुझे लगता है वो अंदर की नीड्स की तरफ ध्यान ही नहीं है एजुकेशन सिस्टम का. हम अगर एजुकेशन कहें तो जीवन के लिए तैयार करने वाला शिक्षण होना जरूरी है. अच्छा अगर जीवन को देखें मुझे लगता है 5-6 क्षेत्र हैं जीवन के. एक तो प्रोफेशन है अर्थात, दूसरा है संबंधों की दुनिया, तीसरा हॉबीज है आपकी विच इज वेरी सेपरेट फ्रॉम रिलेशनशिप्स एंड प्रोफेशन, चौथा फिजिकल हेल्थ वेरी सेपरेट अगेन, फिफ्थ सेक्शन आई फील सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है हमारी कि मोहल्ले में अगर समाज में अगर कोई गड़बड़े हैं तो सुनर और लेटर हमारा जीवन, हमारे फैमिलीज का जीवन भी उससे प्रभावित होना ही है. यस, तो सोशल फैब्रिक को भी सुंदर बनाए रखने की जो चेष्टा है जिसको मैं सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहता हूँ वो पांचवा क्षेत्र है. एंड छठा मुझे लगता है इन सब के परे या इन सब के ऊपर इन्फ्लुएंस करने वाला द सिक्स्थ सेक्शन ऑफ योर लाइफ आई फील इज योर स्पिरिचुअल ग्रोथ. एक अच्छा इंसान बनने की बात है, बेहतर इंसान बनते जाने की बात है. करेक्ट, फिर से एक बार मैं अगर कहूं तो 5-6 क्षेत्र हैं. नंबर वन प्रोफेशन, नंबर टू रिलेशनशिप और उसी इंपॉर्टेंस के ऑर्डर में मैं नहीं कह रहा हूं लेकिन अलग अलग सेक्शन से. थर्ड इज योर हॉबीज जो एक्चुअली आपके जीवन को ब्यूटीफाई करती है. नहीं, किसी को गाने की हॉबी है तो संबंध एंड प्रोफेशन करते करते एज सून एज दे गो इनटू दैट फील्ड गाने के क्षेत्र में जाते हैं दे फील सो गुड, इट ब्यूटीफाइज देयर लाइफ. अच्छा फिर चौथा है फिजिकल हेल्थ बनाए रखने की बात, पांचवा सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी and sixth I feel the basic fabric of humanness is spiritual growth. अच्छा आप spiritual growth अगर कर रहे हैं तो बाकी के सभी क्षेत्रों पर उसका इफेक्ट दिखेगा आपको. नहीं, spiritual growth में मैं कहता हूँ जैसे हर एक व्यक्ति के अंदर दोनों aspects होंगे, दोनों sides होंगे. कुछ जीवन को नुकसान करने वाली आदतें हैं अंदर और कुछ जीवन को बड़े लाभ करने वाली आदतें भी. Yes. और स्पिरिचुअल ग्रोथ में मैं ये कह रहा हूं कि जीवन को नुकसान करने वाली आदतों से फ्री होने की चेष्टा और जीवन को लाभ करने वाली आदतों को अपने जीवन में इंक्लूड करने की जो चेष्टा है, द ट्रेनिंग टू बिकम ए बेटर ह्यूमन बीइंग इज व्हाट आई एम सेइंग. मेक सेंस? अच्छा, एजुकेशन सिस्टम में ये छह होना जरूरी है. It should prepare you for all these six sections. नहीं, लेकिन अभी education दिख रहा है ऐसा कि सिर्फ एक ही section के ऊपर focused है. How to be financially successful? How to be professionally accomplished? संबंधों को बनाए रखने की, सुंदर बनाए रखने का जो dynamics है, उसका जो training है, उसका जो ह्यूमन माइंड का जो ओरिएंटेशन है बहुत जरूरी है. वो आप प्रोफेशनली सक्सेसफुल होने के लिए जो टेक्निक्स इस्तेमाल करते हैं और संबंधों को सुंदर बनाए रखने की जो टेक्निक्स हैं एकदम ही अलग है एक दूसरे से.
What do you think? अच्छा, इसलिए देखिए आप, कई बार लोग एक क्षेत्र में बड़े सक्सेसफुल दिख रहे हैं और दूसरे क्षेत्र में थोड़ा सा हेल्पलेस फील कर रहे हैं. एंड आई फील ह्यूमन माइंड इज सो एक्स्ट्राऑर्डिनरीली पावरफुल. उसको जो ट्रेनिंग देते हैं वो कर पा रहे हैं, कर ही पा रहे हैं, नहीं? हाँ ना कुछ? ऐसा तो है नहीं कि इनकैपेसिटेटेड हैं, पर शायद हमने कभी उस ट्रेनिंग की तरफ ध्यान नहीं दिया. एंड आई फील दिस इज वेयर द आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन कम्स इनटू प्ले. 157 देशों में 30 करोड़ से ज्यादा लोगों ने कोर्स कर लिया. डिड वी स्पीक अबाउट दैट? बहुत अच्छा. एंड आज थर्ड डे है कोर्स का. मैं आर्ट ऑफ लिविंग का एक प्रोग्राम सिखा रहा हूँ यहाँ. 5 दिन में से टुडे वॉज द थर्ड डे. एंड In just 3 days' time, I saw Dipesh Bhaiya cruise karne wala sath aur Vinit. Vinit, sorry, I'm very bad at names. In just 3 days' time, so much happened, isn't it? You know, first day when I entered the class. बहुत सक्सेसफुल अकॉम्प्लिश्ड और उस अकॉम्प्लिशमेंट्स के साथ थोड़े से चढ़े हुए ईगो होती है. फर्स्ट डे लोग ऐसे बैठे हुए थे. टुडे व्हाइल आई वाज टॉकिंग अबाउट गुरुजी एंड आई वाज सिंगिंग फॉर हिम, आई वाज आल्सो क्राइंग एंड सो मेनी अदर्स आल्सो इन द कोर्स वर क्राइंग विद अस. यू नो, ये हेड टू हार्ट का जर्नी इज सो ब्यूटिफुल. And I feel it should be a part of our regular activity. It should not be just a random accidental happening. नहीं? अच्छा, एक मजेदार observation. अब देखिए, एक एक व्यक्ति को देखेंगे ना तो हर एक व्यक्ति का जो energy का flavor है ना एकदम अलग अलग होगा. किसी के अंदर इंटेलिजेंस बहुत ज्यादा, लेकिन कभी वो भक्ति का भाव थोड़ा कम होगा, पॉसिबल है. किसी के अंदर वीर रस ज्यादा दिखेगा, यू नो दैट्स सो मच ऑफ पेट्रियोटिज्म इन देम. जैसे ही देशभक्ति की बात आती है वो एकदम वैलर फील करते हैं अंदर से. कुछ और लोगों को देखो तो उनको देशभक्ति बिल्कुल देयर काइंड ऑफ यू नो माइल्ड happy, relaxed people. अच्छा, एक एक व्यक्ति की चेतना देखी. शायद आपने ये सुना हो, 16 फ्लेवर्स वाली चेतना है अपनी. 16 कलाएं कहते हैं इसको. Have you heard about 16 flavors? भगवान श्री कृष्ण की 16 की 16 कलाएं पूरी तरह ब्लॉसम थी, ऐसा कहते हैं. We have no proof of that. But ऐसा कहते हैं कि ये जो 16 फ्लेवर्स वाली उनकी कॉन्शियसनेस थी, फुल्ली ब्लॉसम्ड ऑल द 16 फ्लेवर्स, जिसके अंदर वीर रस से लेके भक्ति से लेके पूर्ण ज्ञान से लेके एवरीथिंग वाज फुल्ली मैनिफेस्टिंग इन हिम. अच्छा, आप गौर से देखेंगे, थोड़ी गहरी बात करना चाह रहा हूं. इज इट इंटरेस्टेड? अब देखो, जीवन है ना, ये मोमेंट टू मोमेंट टू मोमेंट फिनोमेनन है, राइट? एक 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 क्षण करते करते जीवन जा रहा है और हर मोमेंट आपको बाहर और अंदर ऐसे दो विभागों वाला आपका जीवन दिखेगा, आउटर वर्ल्ड एंड इनर वर्ल्ड. यस, बाहर की दुनिया व्यक्ति, वस्तु और परिस्थिति से बनी हुई. यस, पीपल आर देयर, थिंग्स आर देयर एंड सिचुएशंस आर गेटिंग क्रिएटेड. अब देखिए, आप जब वहां बैठे थे, मैं आके यहां बैठा, तब का सिचुएशन याद करिए और देखो कुछ समय में सिचुएशन बदल गया, राइट? ये बाहर की दुनिया बनी है व्यक्ति, वस्तु और परिस्थिति से. आपकी अंदर की दुनिया में आप देखें तो मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार, माइंड्स हैं, इंटेलिजेंस. हर एक का इंटेलिजेंस एकदम अलग अलग हुआ. इसलिए देखिए, मैं जो शब्द बोल रहा हूं वो शायद 60 लोग सुन रहे हैं ना,
लेकिन इन्हीं शब्दों की हर व्यक्ति की जो अंडरस्टैंडिंग है, समझ है, एकदम ही अलग अलग होगी। ये जो इंटेलिजेंस है, जो अंडरस्टैंडिंग फैकल्टी है, वो हरेक का इंटेलिजेंस का लेवल अलग अलग होने की वजह से इन्हीं शब्दों की हरेक की अंडरस्टैंडिंग अलग अलग है। यस, सपोज यहां कोई बिल्ली बैठी हो तो वो भी मेरे शब्द सुन रही है, लेकिन उसके लिए सिर्फ सामने है, शब्दों का क्या मतलब है वो भी नहीं समझ पाता। माय पॉइंट इज दिस, हर सोल में ये जो बाहर की दुनिया व्यक्ति वस्तु परिस्थिति वाली, अंदर की दुनिया मन बुद्धि चित्त अहंकार वाली। अच्छा, अंदर की दुनिया में थोड़ी गहरी बात है ना, अभी तक आप जिस तरह से जीवन जीते जीते यहां पहुंचे होंगे ना, उस आधार पर आपकी अंदर की दुनिया में जो फ्लेवर्स ब्लॉसम हुए हुए हैं और जितने ब्लॉसम हुए हुए हैं, वो जो सोलर फ्लेवर वाला खेल है अंदर का, आपके अंदर जितना भक्ति ब्लॉसम है, ज्ञान ब्लॉसम है, जितना पैट्रियोटिज्म ब्लॉसम है, जितना रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला भाव ब्लॉसम है, जितना रोमांस वाला फ्लेवर ब्लॉसम है, आपके अंदर जितना ब्लॉसम जो फ्लेवर होगा, बाहर की दुनिया है व्यक्ति वस्तु और परिस्थिति, वो तुम्हारे अंदर के इन फ्लेवर्स को ट्रिगर करने का काम करते हैं सिर्फ। और जो फ्लेवर जितना ब्लॉसम होगा उतना आपको अनुभव होने लगेगा उस फ्लेवर का। माय पॉइंट इज, अगर सपोज अभी भक्ति का वातावरण जगे, बाहर की दुनिया आपको भक्ति ट्रिगर करने का वातावरण दे, तो हर जीव के अंदर जितना ब्लॉसम है वो भक्ति का फ्लेवर, उनको भक्ति का उतना ही अनुभव होगा। कुछ लोगों को भक्ति इतना ज्यादा होती है आंखों से आंसू बहने लगते हैं, कुछ लोगों को लगता है ये क्यों रो रहे हैं सर। Isn't it? My point is, the outer world manages to trigger the flavors in you, and जितने ब्लॉसम्ड वो फ्लेवर्स होंगे तुम्हारे अंदर, उतने फिर से एक बार ट्रिगर हो जाते हैं उतने ब्लॉसम, and you start experiencing those flavor accordingly. Does this make sense? अच्छा, now ये सभी के सभी flavors, मैं कभी डिटेल में शायद बात करूंगा, ये फ्लेवर्स हैं कौन कौन से, वी लाइक टू नो। अच्छा, सभी के सभी फ्लेवर्स डेवलपेबल है। आप अगर, मैं उसको कहता हूं कमिटेड स्किलफुल एफर्ट्स, क्या कमिटेड स्किलफुल एफर्ट्स, अगर आप कमिटेड एफर्ट्स करो और स्किलफुल एफर्ट्स करो तो किसी भी फ्लेवर को ब्लॉसम कर सकते हैं। मैं क्या कह रहा हूं, तुम अपने जीवन को जिन फ्लेवर्स के साथ जीना चाहते हो, तुम्हें उन फ्लेवर्स के साथ जीने का फ्रीडम बनाने वाले ने ऑलरेडी दिया हुआ है। बट सपोज तुम्हें प्रेममय जीवन जीना है, तो प्रेम को तोड़ने वाले जो फ्लेवर्स होंगे तुम्हारे अंदर, तुम्हें उनको छोड़ना पड़ेगा। समझ में, कभी कभी है ना, वो गड़बड़ों को छोड़ने का जो एक नेसेसिटी है, कभी कभी हमारा ईगो वो अलाउ नहीं करता हमें। अरे लिस्निंग, आप ये देखिए ना, तुम्हें प्रेममय जीवन जीना हो, प्रेम वाला जीवन जीना हो, तो ब्लेम्स तो छोड़ने पड़ेंगे। लेकिन कभी कभी हमारा ईगो हमें ब्लेम्स छोड़ने नहीं देता। यस, मैं कह रहा हूं उसका भी ट्रेनिंग है, हाउ टू ड्रॉप ब्लेम्स, हाउ टू ड्रॉप दिस ईगो, वो भी टेक्निकल प्रोसेस है। लिसन, हम कभी कभी उसको इमोशनल इश्यूज बनाते हैं एंड टेक्निकल इश्यूज।
अच्छा मैं पर्सनली मेरा एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। गुरुजी श्री श्री रविशंकर जी के साथ 22 साल पहले जब आया ना, एकदम अलग फ्लेवर्स वाला जीवन जीता था। रियली मोटरसाइकिल रेसिंग करता था और प्रोफेशनली गाता था एंड एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फर्म में फाइनेंसिंग पार्टनर था एंड लाइफ सक्सेसफुल था। IPCL सुना है इंडियन पेट्रोकेमिकल्स कॉरपोरेशन लिमिटेड, उसमें मैं एज ए केमिकल इंजीनियर आई हैव वर्कड इन एन एक्रिलोनाइट्राइल प्लांट एज ए शिफ्ट इंचार्ज फॉर ऑलमोस्ट 7 ईयर्स एंड बहुत सक्सेसफुल रहा हर चीज में। एंड मैम आई एम कटिंग द स्टोरी शॉर्ट, गुरु जी के साथ जीवन का एक्सप्लोरेशन शुरू किया ना, उसके बाद ये चार फ्लेवर्स ऐसे हैं जिसमें मुझे बहुत रस आता है और मैं कमिटेडली ये चार फ्लेवर्स जीता रहता और उनको तोड़ने वाले जो भी फ्लेवर्स आते हैं मैंने उनको त्यागता रहता। ये चार फ्लेवर्स हैं, एक तो मुझे प्रेम बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है और मैं ये किसी को प्रेम करने की बात नहीं कह रहा हूं, प्रेममय रहने की बात है। यू सी द डिफरेंस देयर, किसी को प्रेम करना ये बात नहीं है, मैं कह रहा हूं तुम प्रेममय रह सकते हो जब चाहो। प्रेम ही ऐसा फ्लेवर है ना, बड़ा सुंदर बना देता है तुम्हें अंदर से, बहुत मृदु बना देता है। बगैर प्रेम वाला मन होता है टाइट होता है, कड़क होता है, ड्राई होता है। अच्छा मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला फ्लेवर बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है। व्हेनेवर माय माइंड गोज इनटू दैट फ्लेवर ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, मुझे पूरी दुनिया की जिम्मेदारी लगती है एंड आई रियली लव टू एक्सप्लोर डिफरेंट एवेन्यूज बाय मेकिंग ए डिफरेंस। कहो तो उसको सेवा कह सकते हो, मैं उसको जिम्मेदारी कहता हूं। तीसरा फ्लेवर मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है, वो सत्य का फ्लेवर है कि ट्रुथ कितना भी अनप्लेजेंट हो आई वॉन्ट टू नो इट। यू नो मेनी ट्रुथ्स आर नॉट वेरी प्लेजेंट, यस, बट प्लेजेंटनेस अनप्लेजेंटनेस डजंट मैटर टू मी टू मच। I want to know whatever is worth knowing. तो मैं उसके लिए जो जरूरी है वो करता रहता हूँ, लोगों को जानता रहता हूँ, उनके एंगल से अपने आप को जानता रहता हूँ। You know, I just keep on taking feedbacks from people. What are they observing about me? कभी कभी ये हो सकता है मैं अपने आप को ऑब्जर्व करने में चूक रहा हूँ, लेकिन लोग तो ऑब्जर्व करते रहते हैं, राइट? तो आई कीप ऑन कलेक्टिंग फीडबैक्स। यू नो मैं जब फीडबैक कह रहा हूं, व्हाट आई मीन इज इतने इंटेलिजेंट लोग हैं हमारे आसपास, उनके एंगल से अगर तुम अपने आप को देखने के लिए तैयार हो जाओ, व्हाट एन अमेजिंग बेनिफिट, व्हाट डू थिंक? नहीं, लेकिन कभी कभी हम वो डिफेंसिव माइंड की वजह से, डिफेंसिव ईगो की वजह से हम लोगों से फीडबैक नहीं लेते, बट सच ए बिग लॉस। तुम अपने आप को अगर ऑब्जर्व कर पा रहे हो माइन्यूटली तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन अगर किसी और के एंगल से तुम अपने आप को देख लो, कितना सारा फाइन ट्यूनिंग कर पाओगे अपने अंदर। व्हाट डू थिंक? करेजियस लोगों का काम मुझे ऐसे लगता है, नॉन डिफेंसिव होकर ज्यादा हो रहा है। अच्छा मैं सचमुच आपको कोई उपदेश देने के पर्पस से नहीं बोल रहा हूँ ये कि आपको भी ऐसा जीना चाहिए, दैट्स नॉट माय पॉइंट। मुझे ऐसा जीने में बड़ा मजा आ रहा है, आई एम जस्ट शेयरिंग दैट विद यू। वन, लव इंस्पायर्स मी, टू, रिस्पॉन्सिबिलिटी हैज दिस ट्रेमेंडस किक, आई फील इट एवरी सिंगल टाइम आई टेक हायर रिस्पॉन्सिबिलिटी, कुछ अंदर से हो जाता है मुझे। थर्ड, I want to know whatever is worth knowing.
the truth flavor, I call it. Gyan kehlo, truth kehlo, satya kehlo, jo bhi naam dena hai. And the fourth is celebration. Not in this order. Kabhi kabhi celebration takes over. Kabhi kabhi love takes over. Kabhi kabhi responsibility takes over. Kabhi kabhi truth takes over. But these four flavors really call me from inside. And all I need to do, I just keep reminding myself, जब भी इन चार फ्लेवर्स से कहीं दूर गया हुआ जीवन होने लगता है अंदर, एक टेक्निक का इस्तेमाल करके मैं उन गड़बड़ों को छोड़ देता हूँ, इससे एक बार इन चार फ्लेवर्स में आ जाता हूँ. लाइफ इज अ सेलिब्रेशन. अच्छा, आपका कोई क्वेश्चन हो एंड इफ आई whatever exploration has happened in my life, अगर मुझे वो answer पता हो तो I would like to share that with you. आपका कोई प्रश्न हो तो please पूछिएगा. I think मैंने enough बोल दिया है. Yes. अच्छा, प्रेम, रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड ट्रुथ. अच्छा, मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार. ओके ओके, दैट्स द वन. ओके, अब बस कितना टाइम है? अबाउट हाफ एन आवर. बहुत है गुरु जी, वन आवर. वन आवर, ओके ओके. आपका कुछ और भी तो प्लान होगा ना? आई डोंट वांट टू. Are you sure? Sure, sure. Huh? Aaj kuch nahi. Aaj kuch nahi. Okay. Meri zimmedari badh jati. Acha, now man, buddhi, chitta, ahankar ko agar main samjhau, thoda sa technical points hain ye. Would you like to know really? Yes. Okay. Apna man hai, the way nature has designed the human mind, उसके चार एक्टिविटीज रखे हैं मन में नेचर ने. नंबर वन, मन क्या क्या करता है? तो नंबर वन, वो बाहर की जो दुनिया है, व्यक्ति, वस्तु और परिस्थिति वाली, उसको पांच इंद्रियों के द्वारा अंदर लेने का काम कर रहा है मन. आंखों से देखने वाला मन है, कानों से सुनता है, नाक से सूंघता है, जीभ से टेस्ट करता है और त्वचा से स्पर्श करता है. इन पांच सेंसेस के द्वारा बाहर की दुनिया को परसीव करने का कार्य मन का है. नंबर वन. आप कभी कभी सोचते हैं ना कि हम आंखों से देखते हैं या कानों से सुनते हैं, बट कानों से सुनने वाला मन है. कई बार देखा होगा आपने, यहां बैठे बैठे सुन रहे हो मेरी बात. अगर तुम्हारा मन किसी और कार्य में हो, जैसे कोई मोबाइल फोन पर कुछ काम कर रहा हो, तो मेरे शब्द तो आपके कानों पर पड़ ही रहे हैं. कान अपना काम कर रहे हैं लेकिन आप प्रॉपरली सुन नहीं पाओगे मेरी बात. यस, व्हाई? क्योंकि मन किसी और काम में पड़ा हुआ है. यस, द फर्स्ट फंक्शन ऑफ द माइंड, परसेप्शन थ्रू द फाइव सेंसेस. सेकंड फंक्शन ऑफ द माइंड, आप गौर से देखो, वो कंटिन्यूअसली पास्ट एंड फ्यूचर के बारे में विचार करता रहता है और उसके साथ जुड़े हुए इमोशंस का अनुभव करता रहता है. थॉट्स एंड इमोशंस अबाउट पास्ट एंड फ्यूचर, सेकेंड फंक्शन ऑफ द माइंड. अच्छा, कितना टेक्निकल है, देखो. सब सुन रहे? जब तुम्हारा मन पास्ट की तरफ गया होगा, पास्ट के बारे में सोचता है, उसको अलग इमोशंस का अनुभव होता है. और फ्यूचर की तरफ जब मन जाता है, देयर आर डिफरेंट इमोशंस देयर. जो इमोशंस फ्यूचर से जुड़े हैं, उनका पास्ट से कोई कनेक्शन नहीं. फॉर एग्जाम्पल, anger is an emotion connected with the past. Can you get angry about the future? Not possible. But future ke bare mein worry hoga. Yes? Fear hoga. And expectations hoga. Fear, worries and expectations are about the future. Anger, sorrow and guilt are about the past. Yes? Yes. Yeah. Thoughts and emotions about past and future, second function of the mind. First function kya?
perception from the five senses. Very good. Second function, oxidation. वो continuously लोलन गति करता रहता है. यहाँ बैठे बैठे भी हो ही रहा था. Isn't it? मैं जैसे ही कुछ कहता हूँ, something gets triggered, you start thinking about the past or about the future. Now, third function of the mind is the sleep. It is not the body that sleeps. It is the mind that sleeps. मैं जो education system की बात कह रहा था, कितना superficial system है देखो. Almost stupid है. ये जीवन का एबीसीडी एजुकेशन सिस्टम में पीएचडी लेवल में भी कहीं नहीं है. एबीसीडी है ये जीवन का. इट इज नॉट द बॉडी दैट स्लीप्स. अब बॉडी को देखें, अलग अलग ऑर्गन्स मिलके सिस्टम्स बनते हैं आपके शरीर में, राइट? एंडोक्राइन सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है. अलग अलग सिस्टम्स बने हुए हैं शरीर में. एक भी सिस्टम बंद नहीं होता व्हेन यू आर स्लीपिंग. थैंक गॉड. इमेजिन करो आप सो जाओ और रेस्पिरेटरी सिस्टम बंद या डाइजेस्टिव सिस्टम बंद. नथिंग स्टॉप्स. इट इज नॉट द बॉडी दैट स्लीप्स माय डियर, इट इज द माइंड दैट स्लीप्स. कई बार आप बॉडी को लिटा देते हो, लेकिन मन अगर बहुत ज्यादा विचलित हो तो आप सो ही नहीं पाते. यस, द थर्ड फंक्शन ऑफ द माइंड स्लीप. The fourth function of the mind, मन continuously आपको alternatives देता रहेगा, जिसको विकल्प कहते हैं. ये करूं या ये करूं या ये करूं या ये करूं. मन alternatives देने का काम करता है, जिसको संस्कृत में विकल्प कहते हैं. अच्छा, मन के साथ ही बुद्धि जुड़ी हुई है. It's an interesting phenomenon that is happening continuously. बुद्धि का कार्य क्या है? मन जो अनुभव कर रहा है, बुद्धि उसको समझने का काम कर रही है. इसलिए इतने सारे लोग मेरी बात सुन रहे हैं. I'm taking it for granted, सुन रहे हैं. लेकिन हर व्यक्ति की इन्हीं शब्दों की अंडरस्टैंडिंग एकदम अलग अलग, क्योंकि बुद्धि का लेवल अलग अलग सबका. यस, अंडरस्टैंडिंग इज द फर्स्ट फंक्शन ऑफ इंटेलिजेंस. सेकेंड फंक्शन, जब बुद्धि उतना शार्प नहीं होती तो वो मिसअंडरस्टैंडिंग भी देती रहती है तुम्हें जीवन के बारे में. सुन रहे? इसको प्लीज समझिएगा. अनशार्पन्ड इंटेलिजेंस गिव्स यू रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग. जो सत्य नहीं उसको सत्य मान लेंगे आप, और जो सत्य है उसको असत्य मानेंगे. असत्य को सत्य, सत्य को असत्य मानना. फॉर एग्जाम्पल, जानना है, अभी देखिएगा, आपकी सभी चिंताएं मिसअंडरस्टैंडिंग है. वरीज का अगर बेसिस देखोगे, worries are not based in reality, they are based in imagination. You imagine something to happen and you start worrying. Are you listening? Yes. अच्छा, आप ही याद करिए, अभी तक कितनी बार worry किया? How many times? Worry के phenomenon को देखिए. मोमेंट टू मोमेंट टू मोमेंट जीवन जा रहा है ना, वरी हमेशा फ्यूचर को लेके होगा. यस, यानी अगर टाइम को हम डिवाइड करें T1, T2, T3, T100, तो T5 में आप T10 के बारे में वरी करते हैं, हाइपोथेटिकली. लिसनिंग? सबका मन है यहां. जैसे ही वो T10 आके निकल गया, इफ यू लुक एट द पास्ट, तुम्हें लगेगा अरे वरी करने जैसा कुछ था ही नहीं. लेकिन फिर भी T15 में है तो T25 के बारे में वरी करते हैं. आज तक आपने जितनी वरीज की हैं, अगर उसका हाइपोथेसिस करो, मे बी 1 लाख टाइम्स, मोर देन दैट, उनमें से कितनी वरीज सच हुई? Hardly anything.
0.001% भी नहीं होगा शायद, बट जब वरी हो रही होती है इतनी रियल लगती है तुम्हें। अरे लिसनिंग, ये मिसअंडरस्टैंडिंग है जीवन के बारे में। अगर तुम जीवन को समझ लोगे ना, अरे लिसनिंग, मैं कह रहा हूं तुम अगर जीवन को समझ लो, या मैं ये कहूंगा जब तक तुम्हें जीवन की ये बात समझ में नहीं आए, जब तक ये बात जानने में ना आ जाए, तब तक मेरी बात तुम मान लेना कि वरी करने जैसा कुछ है ही नहीं। ताली बजाना चलो, बजा सकते हो। सुन रहे हैं? हाउ टू टैकल इट, मैं उसके बारे में बाद में बात करूंगा। सिस्टर्स एंड ऑलमोस्ट ट्विन्स। आर यू लिसनिंग? विपर्याय को अगर और गौर से देखोगे, विपर्याय माने रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग को, आप अपने बारे में जो धारणा बना के बैठे हो वॉट एवर यू बिलीव अबाउट योरसेल्फ, आपकी एबिलिटीज के बारे में आपको जो विश्वास है, बिलीव्स है, आप कहते हो कितना विश्वास के साथ आई कैन डू दिस, आई कांट डू दिस। आई एम आस्किंग यू ए वेरी सिंपल क्वेश्चन, आर यू वेरी श्योर आई कैन डू दिस एंड आई कांट? जब आप कहते हो आई कांट डू दिस, एक्चुअली आप क्या कह रहे होते हो पता है? So far I have not done this. लेकिन believe क्या करते हैं? I can't do it. लेकिन मजे की बात ऐसी है, आप जो believe कर रहे हो उस divine consciousness से उसी में तथास्तु होकर वैसी ही घटनाएं भी घट रही हैं आपके जीवन। आप बिलीव करते हो आई कैन, तो वो भी राइट हो जाता है। आप बिलीव करते हो आई कांट, वो भी राइट हो जाता है। लुक एट द मिसअंडरस्टैंडिंग बिहाइंड इट, द सेकेंड फंक्शन ऑफ इंटेलिजेंस। ज्यादा हो रहा है क्या? इंटरेस्टिंग है, कितने लोगों को अपने जीवन के लिए ये बातें रिलेवेंट लग रही हैं मुझे बताओ। ओके, थैंक यू। द थर्ड फंक्शन ऑफ इंटेलिजेंस, आप देखेंगे मन जो अनुभव करता जा रहा है, इंटेलिजेंस बुद्धि उसके ऊपर लेबल लगाती जा रही है, जजमेंट्स पास ऑन करती जा रही है। किसी व्यक्ति से मिलते हैं आप, प्लेजेंट एक्सपीरियंस होता है, इंटेलिजेंस लेबल लगा लेते हैं अच्छा आदमी है। यस, किसी से मिलते हैं अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस होता है, इंटेलिजेंस ऑलरेडी लेबल लगा लेता है बेकार आदमी है दूर रहो। यस, बट एक्चुअली हर इंसान आप देखोगे तो एक डायमंड जैसा है, अलग अलग फैसेट्स अलग अलग नजर आते हैं, अलग अलग एंगल से वही व्यक्ति एकदम ही अलग अलग नजर आता है। यस, आपने कोई एक एंगल देखा हो, एक फैसेट देखा हो उसका, और पूरा डायमंड ही ऐसा है करके उसको जज कर दो, यू नो व्हाट इट डज, इट रिस्ट्रिक्ट्स योर विजन टू सी अदर एंगल्स ऑफ द सेम पर्सन। हैज़न्ट दिस हैपेंड टू यू? जजिंग एंड लेबलिंग, द थर्ड फंक्शन ऑफ द इंटेलिजेंस। आई यू नो होता क्या है तेरी, सुन रहे इंटेलिजेंट लोग हैं जो अपने आप को इंटेलिजेंट मानते हैं, वो अपने इंटेलिजेंस से जो समझ पैदा हुई उसमें बहुत विश्वास करते हैं। इट्स एन अमेजिंग थिंग टू बिलीव अबाउट योर विजन, राइट? बट उस बिलीफ की वजह से वो बाकी के एंगल्स को देखने के लिए कभी कभी खुले नहीं रह पाते। यस, माय पॉइंट इज इंटेलिजेंट लोग
जजमेंटल होने की संभावना ज्यादा है, हो ही रहा होगा अगर आप देखोगे तो, नहीं? किसी को जज कर दिया तो उनके बारे में ओपननेस खत्म हो गया, तो उसी व्यक्ति के अलग फ्लेवर्स जो हैं वो अनुभव कर ही नहीं पाते। थर्ड फंक्शन ऑफ इंटेलिजेंस, योर ओन इंटेलिजेंस इज डूइंग दिस टू योर लाइफ, थर्ड फंक्शन। फोर्थ फंक्शन ऑफ द इंटेलिजेंस, मन जो ऑप्शंस दे रहा है ना उसमें से चॉइस मेकिंग का, डिसीजन मेकिंग का काम बुद्धि का है। आप ये देखिए, कौन सा ड्रेस पहनूं ये ऑप्शन है, नहीं? कौन से शब्द बोलूं ऑप्शन है, कौन से विचार रखूं मन में, कौन से छोड़ दूं, ऑप्शंस हैं। मजे की बात देखिए, डिसीजन मेकिंग द फोर्थ फंक्शन ऑफ द इंटेलिजेंस इज, जैसे ही आप कोई एक ऑप्शन चूज करते हो बाकी के सभी ऑप्शंस खत्म हो जाते हैं। इसको समझ लीजिए, कहते ना होमिसाइड माने क्या, किलिंग ह्यूमन बीइंग्स, राइट? यस। पेस्टिसाइड्स माने किलिंग पेस्ट, डिसाइड माने किलिंग ऑप्शंस। Actually, as soon as you decide to wear something, all other options are gone. As soon as you decide to speak something, all other options are gone. As soon as you decide to emote something, all other options are gone. Yes? And life, moment to moment to moment to moment, आप देखोगे आपके लिए हुए decisions से आपके जीवन की दिशा बदल रही है। यहां आने का डिसीजन आपने लिया तो आज यहां बैठे हैं हम। कितने सारे लोगों के सामने ये ऑप्शन आया होगा, कुछ लोगों ने कुछ और चूज किया तो वो कर रहे हैं। मैं रॉन्ग या राइट करने नहीं बैठा यहां, दैट्स नॉट द पॉइंट, लेकिन तुमने जो ऑप्शंस चूज किए हैं तुम्हारे जीवन की वही दिशा बनी है कि नहीं, मुझे बताओ। इतना पावरफुल है तुम्हारा इंटेलिजेंस, द फोर्थ फंक्शन ऑफ द इंटेलिजेंस। मैं फिर से एक बार थोड़ा सा रिकैप कर लूं, ज्यादा तो नहीं हो रहा है। मन के चार कार्य मैंने बताए, नंबर वन परसेप्शन ऑफ द फाइव सेंसेस, वेरी गुड। नंबर टू ऑसिलेशन बिटवीन पास्ट एंड फ्यूचर, वेरी गुड। और थॉट्स एंड इमोशंस अबाउट द पास्ट एंड अबाउट द फ्यूचर, सेकंड फंक्शन। थर्ड स्लीप, वेरी इंटरेस्टिंग फिनोमेनन। नंबर फोर ऑप्शंस देने का काम, मन का काम है विकल्प देते रहने का। उसी चार कार्यों के साथ बुद्धि जुड़ी हुई है, मन जो अनुभव कर रहा है उसको अंडरस्टैंड करने का काम बुद्धि का है, कभी कभी वो मिसअंडरस्टैंडिंग भी करती है। तीसरा जजिंग एंड लेबलिंग कर रही है, अपने बारे में भी आपने जजमेंट्स कर लिए हैं अभी, यस। और जो आप जजमेंट्स कर रहे हैं आप वैसा ही जीवन का अनुभव और बनाते जा रहे हैं। मैं उसका एक इक्वेशन दे रहा हूं, शायद काम आएगा आपको। अरे लिस्टिंग, तुम्हारे अनुभवों से तुम्हारी धारणाएं बनती हैं, करेक्ट? लेकिन तुम्हारी धारणाओं से तुम्हारे वैसे ही अनुभव भी बन रहे हैं। योर एक्सपीरियंसेस आर कॉजिंग योर बिलीव्स, बट योर बिलीव्स आर कॉजिंग द सेम एक्सपीरियंसेस अगेन। आपने देखा होगा कोई अगर आपके बारे में अच्छा जजमेंट लेके बैठा है, अच्छा बिलीफ रखता है, तो आप उनके सामने आते ही अपने आप ही अच्छे बन जाते हैं। यस। कोई आपके बारे में वो गड़बड़ वाला बिलीफ लेके बैठा है, जजमेंट लेके बैठा है, उनके आसपास आते ही आप टाइट होने लगते हैं। यस। अंग्रेजी में कहते हैं यू ब्रिंग आउट द बेस्ट इन मी, इट्स वेरी ट्रू, वेरी ट्रू माय डियर्स। किसी के सामने आप बेस्ट होते हैं क्योंकि उनके मन में आपके बारे में वैसा भाव है। यस। आप अगर किसी का बेस्ट एक्सप्लोर करना चाहते हो आप उनको वो प्लेटफॉर्म दे सकते हो चाहो तो। मैं माता पिताओं को कह रहा हूं अपने बच्चों को वो प्लेटफॉर्म देके देखना, नॉन जजमेंटल, ओपन हार्टेड,
वो प्लेटफॉर्म दे देना कि आप जो कुछ भी करोगे मैं आपके साथ हूं. लेट देम फील दैट फ्लैम्बोयंस फ्रॉम इनसाइड. जहां उनको ज्यादा रहेगी, जहां उनको है ना डरना ना पड़े, फ्रीडम फील हो, उनको ये एश्योरेंस हो कि वो गलतियां भी करेंगे, वो गिरेंगे तो भी मेरे मम्मी पापा हैं साथ में मेरे. लेट देम फील दैट कॉन्फिडेंस फ्रॉम यू. और ऐसा ही आप एक दूसरे को भी दे सकते हो, जहां पति पत्नी को भी दे सकते हो, माता पिता को दे सकते हो. Let people blossom inside in your presence is what I'm saying. What do you think? Yes. Amazing way of living life. Because you understand how extraordinarily powerful your intelligence is. इसलिए ना अपने शास्त्रों में देखो, कहीं मंदिर जाते हैं या गुरुद्वारे जाते हैं, गुरु के पास जाते हैं, तो हम क्या मांगते हैं? प्रभु सद्बुद्धि देना. बुद्धि अगर सद हो गई तो वो जो डिसीजंस लेती है वो तुम्हारे जीवन को अच्छी दिशा में लेके जाएगा. यस, बुद्धि अगर गड़बड़ वाली है ना, इट कैन क्रिएट हैवॉक इन योर लाइफ. क्योंकि जो ऑप्शंस मन दे रहा है उसमें से चॉइस करने का, डिसाइड करने का काम बुद्धि का है. और जैसे ही तुम एक डिसीजन लेते हो, बाकी के सभी ऑप्शंस खत्म, और वही तुम्हारे जीवन की दिशा बना देते हैं. आज तक आपके जीवन में जो कुछ भी हुआ होगा, यही हुआ है कि नहीं? सच्ची बताओ. तो हाउ टू ऑन व्हाट बेसिस वी शुड डिसाइड, वो मैं उसके बारे में बाद में बात करता हूँ. लेट अस फर्स्ट अंडरस्टैंड how your intelligence is designed. Would you like to? Yes. Number one, मन, उसके चार कार्य, perception, oscillation, sleep, options. बुद्धि के पांच कार्य हैं. Number one, understanding. दूसरा misunderstanding. तीसरा judging and labeling. चौथा decision making. बुद्धि का पांचवा कार्य, one more extraordinarily powerful function of intelligence. आप ये देखो, आप जो काम करना चाह रहे होंगे या कर रहे होंगे, सुन रहे हो? अपने अंदर के ना तीन सेक्शंस हैं, मनसा, वाचा और कर्मणा. आपने सुना ही क्या क्या? मनसा, वाचा और कर्मणा, तीन सेक्शंस हैं. मनसा माने अंदर जो भाव उठते हैं मन में, वाचा माने हम जो शब्द बोलते हैं, और तीसरा कर्मणा माने हम जो कार्य करते हैं. मनसा, वाचा और कर्मणा में आप जो कर रहे होंगे या करना चाह रहे होंगे उसको सपोर्ट करने वाला एक एंगल तुम्हारी बुद्धि देती रहती है, जिसको लॉजिक कहते हैं. फिफ्थ फंक्शन ऑफ द इंटेलिजेंस, कंटिन्यूअसली वो सपोर्टिंग एंगल्स प्रोवाइड करती रहती है. तुम कुछ करना चाहते हो, ऑलरेडी लॉजिक चलता है पीछे, क्यों ये करना चाह रहे हो? यस, अच्छा, थोड़ा सा और डिटेल है अगर आपका मन हो तो. यस, ओके. कुछ लोग बोल रहे हो, आर यू ओके? श्योर? Waiting for food to happen. As to Italian. मैं क्या कह रहा हूं? तुम्हारे जीवन को नुकसान करने वाले कितने सारे कार्य होंगे, तुम अपना लॉजिक लगा लगा कि उनको भी सपोर्ट कर रहे हो. नुकसान तुम्हारे ही जीवन को हो रहा है. जीवन को नुकसान करने वाले कार्यों को सपोर्ट करने वाला जो लॉजिक है उसको ट्विस्टेड लॉजिक कहते हैं. संस्कृत में उसको कहते हैं कुतर्क. सुना हुआ होगा आपने. तर्क इज लॉजिक,
कुतर्क इज ट्विस्टेड लॉजिक. फॉर एग्जाम्पल, गुस्सा करने का जो भाव है वो जीवन को लाभ करता है कि नुकसान करता है? अरुषभ, लेकिन कुछ एंगल्स लगा लगा के तुम अपने गुस्से की प्रवृत्ति को भी सपोर्ट करते हो कि नहीं? सोचो, जैसे आपने अभी बोल दिया. यस, ओवरऑल क्या है? नुकसान ही है, लेकिन कुछ एंगल लगा लगा के अपने गुस्से की प्रवृत्ति को नुकसान सपोर्ट कर दिया, इसको कुतर्क कहते हैं. जैसे चिंता करना ये लाभ करता है कि नुकसान करता है? हर्ष, लेकिन तुम कौन से तर्क लगा लगा के अपनी चिंता करने की एक्टिविटी को भी सपोर्ट कर रहे हो कि नहीं? तुम कहोगे तो मैं माँ हूं, मुझे चिंता तो होगी, व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट. यस, मैं ही कह रहा हूं, नुकसान करने वाले कार्यों को सपोर्ट करने वाला जो लॉजिक है उसको कुतर्क कहते हैं. बेनिफिट करने वाले कार्यों को सपोर्ट करने वाला जो लॉजिक है उसको वितर्क कहते हैं, विशेष तर्क है, स्पेशल लॉजिक है. फॉर एग्जाम्पल, अरे लिसनिंग, कभी कोई गड़बड़ करने का मौका आया होगा तुम्हारे सामने, तुमने अपना वितर्क लगा के, स्पेशल लॉजिक लगा के अपने मन को उस गड़बड़ से बचा भी लिया होगा. ये सर सर नहीं, अनुभव ही नहीं है. माय पॉइंट इज दिस, द फिफ्थ फंक्शन ऑफ योर इंटेलिजेंस इज द लॉजिक. बहुत ज्यादा डिटेल हो गया. मन के चार कार्य, बुद्धि के पांच कार्य. बुद्धि के पांच कार्य फिर से समझ लीजिएगा: अंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग, जजिंग एंड लेबलिंग, डिसीजन मेकिंग एंड लॉजिक्स. चित्त और अहंकार के बारे में फिर कभी बात करेंगे. आई डोंट वांट टू बोर यू नाउ. एक चीज जो ऑफिलेशन है, जो स्थिर नहीं होता है, इसको स्थिर करना तो कैसे? ब्यूटीफुल क्वेश्चन. तुम्हारे मन को अगर तुम्हें स्थिर करना हो तो तुम्हारी ब्रेथ के द्वारा उसको स्टिल कर सकते हैं, बिकॉज द ब्रेथ इज ऑलवेज इन द प्रेजेंट मोमेंट. अच्छा, मन को स्थिर करने का एक और तरीका है, अभी देख लो. मन कैसा है? चुटकी बजाओ, वर्तमान में आ जाओ, मन स्थिर हो जाएगा. इट रिक्वायर्स अ लिटिल बिट ऑफ प्रैक्टिस. यू नो, हम वो ये जो पांच दिन का कोर्स कर रहे हैं ना, आज थर्ड डे फिनिश हुआ सुबह, उसमें यही ट्रेनिंग देते हैं. आप सब लोगों का मन हो ना तो सब लोग साथ में बैठ के एक सुदर्शन क्रिया नाम की एक ब्रीदिंग टेक्निक है, अद्भुत प्रक्रिया है, मैजिकल. आज दीपेश भैया ने और प्रदीप भैया ने अनुभव किया उसका. साक्षी ने अनुभव किया. डिड यू एंजॉय इट साक्षी? अगर आपका मन हो तो हम सब लोग साथ में बैठ के एक बार वो कर लेंगे अनुभव. मन के ऊपर काबू आने लगे ना तो फिर तुम मन में जो भाव जगाना चाहो जगा सकते हो, मन से जो भाव छोड़ना चाहो छोड़ सकते हो,
मुश्किल बात नहीं है, रिक्वायर्स अ लिटिल बिट ऑफ ट्रेनिंग बट फैंटास्टिक प्रोसेस. वुड यू लाइक टू एक्सपीरियंस? वो कभी कभी अपने कन्वीनियंस के लिए हम सिर्फ मन कहते हैं, बट मन कैसा है पता है? जैसे अगर एरो है तो एरो का जो हेड है ना वो ट्राइंगुलर, वो माइंड है. लेकिन मन बुद्धि चित्त और अहंकार वो साथ में ही चलते हैं, वो उसको सेपरेट कर ही नहीं पाओ. बट यू कैन फॉर कन्वीनियंस से यू कैन से माइंड, मन, मेरा मन नहीं हो रहा है. तो एक्चुअली बुद्धि भी है ही उसमें. आर्ट ऑफ लिविंग कोर्स के सिलेबस में फोर्थ डे का सिलेबस है. सो टुमारो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट दैट, बट वी विल टॉक अबाउट डेफिनेटली. बुद्धि का है. आप देखो ना, एक बड़ा टेक्निकल पॉइंट है. आप किसी चीज को कमिट करते हो, कमिटमेंट माने क्या है पता है? जिसको शायद आप डिटर्मिनेशन कह रहे, कमिटमेंट माने क्या? फॉर ए लॉन्ग टाइम यू आर डिसाइडिंग एन ऑप्शन. एक बार ये समझ लीजिए, व्हाट आई एम सेइंग इज, कमिटमेंट माने क्या? तुम जो मोमेंट टू मोमेंट टू मोमेंट ऑप्शन में से ऑप्शंस हैं उसमें जो डिसीजन मेकिंग का जो कार्य है उसको तुम लंबे समय के लिए फिक्स कर रहे हो कि एक ऑप्शन हम लंबे समय तक करते रहेंगे. यस, ये कमिटमेंट है. और आप ये गौर से देखिएगा, अगर तुमने किसी कार्य के लिए कमिट नहीं किया हो अपने आप को, तो ये मन तुम्हें जो ऑप्शंस देता रहता है ना, तुम फंस जाओगे उसके अंदर. आज तक हुआ है कि नहीं? सच्ची बताओ, तुम्हारे जीवन के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है तुम जानती हो, लेकिन जिन्होंने कमिट किया है अपने आप को तो वो बेनिफिशियल ऑप्शंस फिक्स कर देते हैं अपने माइंड में. अरे लिस्टिंग, जैसे मैंने वो चार फ्लेवर्स के लिए कमिट कर लिया है अपने आप, तो मुझे ज्यादा सोचना ही नहीं पड़ता. जैसे ही वो इन चार फ्लेवर्स के ऑपोजिट कुछ हो रहा हो, ऑल आई नीड टू डू इज, ऑलरेडी मेरे पास वो टेक्निक है, गड़बड़ वाले भाव छोड़ो, ये चार भाव जगा लो, चार में से कोई भी. I would say, I'm very happy you are exploring this. आप गौर से देखोगे ना, कुछ options ऐसे हैं जो temporary benefit देने वाले, temporary convenience देने वाले, लेकिन long term गड़बड़े लाने वाले options हैं. है कि नहीं सच में? और कुछ options पहले तुम्हें थोड़ा सा effort कराएंगे, लेकिन फिर लंबे समय का benefit देते हैं. हम जब commit करते हैं किसी बात को, तो लंबे समय का बेनिफिट देने वाले ऑप्शंस लंबे समय के लिए चूज कर रहे हैं. इफ यू लुक एट द फैब्रिक ऑफ कमिटमेंट, इट इज दिस, कमिटिंग योरसेल्फ फॉर ए लॉन्ग टर्म बेनिफिट फॉर ए लॉन्ग टाइम. यस, फॉर एग्जांपल आप जिम जाते होंगे, इजंट इट? अब ऐसा रहते जिम में तो कभी कभी घर जाने का ऑप्शन लेते होंगे. तो अब कितनी बार ये भी हुआ होगा कि इच्छा नहीं थी जिम में जाने की, लेकिन कमिट किया हुआ है तो लॉन्ग टर्म बेनिफिट वाला वो ऑप्शन ऑलरेडी कमिटेड है, तो तुमने सोचा नहीं ज्यादा, मन को ज्यादा भाव नहीं दिया और गए. यस, एक तरीका है जीने का लाइक्स डिसलाइक्स के आधार पर जीवन जीना.
आई छोटू हरिहर द ब्लू बेबी हरिहर अभिषेक वो बड़े गहरे विचार सॉरी आप लोग उसको नहीं बोलना है ना प्लीज अच्छा कमिटमेंट में यू नो दो तरीके हैं जीवन जीने के कभी कभी लाइक डिसलाइक के आधार पर हम जीवन जीते हैं जो अच्छा लगा वो किया नहीं अच्छा लगा छोड़ दिया दूसरा तरीका है बिकॉज वी अंडरस्टैंड द वैल्यू ऑफ सम सर्टेन एक्टिविटीज वी कमिट आवरसेल्व्स टू दैट वेदर वी लाइक इट और नॉट वी डू इट यस जीवन को दिशा देने वाला है ना तुम्हारा कमिटमेंट होगा है कि नहीं सच में तुमने जहां अपने आप को कमिट कर दिया है बच्चों के लिए कमिट कर दिया तुमने तो तुम्हें इच्छा हो या ना हो कई बार इच्छा ही नहीं होती लेकिन कमिटमेंट है तो करते रहते हो यस इट इज लाइक ए फ्री फ्लोइंग एनर्जी कॉल्ड लाइफ उसको एक वो दो चैनलाइज करने वाला एनर्जी को चैनलाइज करने वाला फैक्टर है कमिटमेंट मैं ये कहूंगा कोई भी ज्ञान चर्चा हो जैसे अभी हम एक्सप्लोर कर रहे हैं जीवन को हर एक ज्ञान चर्चा के बाद कुछ संकल्प होने चाहिए संकल्प करो मैं उसका एक फॉर्मूला बता रहा हूं कहते हैं श्रवण मनन और निधिध्यास आपने शायद सुना होगा श्रवण माने क्या सुन राइट सुन रहे श्रवण हो रहा है मनन माने उसके ऊपर विचार है कॉन्टेम्पलेशन हाँ ऋषि जी ने ये बोला एंड देन आपके जीवन के लिए जो लाभकारक लगा उसको कमिट करो वो निधिध्यास कहते हैं कमिटमेंट टू प्रैक्टिस इज निधिध्यास अभ्यास का निश्चय कर लेना वो निधिध्यास हुआ निधिध्यास से आपके जीवन को दिशा मिलेगी वरना जान लेने के बाद अगर आपने श्रवण के बाद मनन नहीं किया या मनन के बाद निधिध्यास नहीं किया तो थोड़े समय में ये फिजल आउट हो जाएगा यस ये बात तो कोई भी ज्ञान चर्चा हो सत्संग हो सत्य संग हुआ तो निश्चय करना जरूरी और उसके लिए मैं दो स्टेप्स कहता हूं कुछ गड़बड़ वाले भाव समझ में आए तो उसमें से निकलने का निश्चय करो और जो जीवन के लिए लाभकारक कोई चीज समझ में आई तो उसको अपने जीवन में उतारने का निश्चय करो यस मैम आई वुड से ऑप्शंस जो मिलते हैं मन दोनों तरफ होगा ही बुद्धि भी दोनों तरफ होगी लेकिन आप देखिए कुछ लोगों की बुद्धि जैसे इमोशनल बातें हैं या क्रिएटिव बातें हैं या आर्ट वाली बातें हैं उसमें कुछ लोगों की बुद्धि बड़ी डेवलप्ड होती है इज़न्ट इट ये सब राइट ब्रेन एक्टिविटी और लेफ्ट ब्रेन में जैसे एनालिसिस है रैशनल थिंकिंग है लॉजिक है वो ऑप्शन सब लेफ्ट ब्रेन में एब्सोल्युटली प्रूव मैं जो कुछ भी बोलता हूं वो वेरीफाई करके एकदम टेस्टेड होके माल है वाइफ एंड जीप वेरी क्लियर अच्छा ये बोले वाइफ एंड जीप में नो ऑप्शन जीप बार ये सुनते हैं ना बैलेंस करने की बात
तो बैलेंसिंग माने क्या पता है? बड़ा इंटरेस्टिंग है ये खेल। तुम अपने 24 घंटे के टाइम को, एवरी डे यू हैव 24 आवर्स, आप इंटेलिजेंटली डिजाइन करो एंड देन वॉट एवर यू आर डूइंग बी 100% देयर। बिजनेस में है तो 100% देयर, वाइफ के साथ है 100% देयर। यू नो वाइफ्स क्यों फ्रस्ट्रेटेड फील करती हैं? आप फिजिकली उनके साथ होते हो, आपका मन किसी और जगह होता है, दैट्स व्हाई दे फील इनकम्प्लीट। मैं किसी एक को पॉइंट आउट करने के लिए नहीं कह रहा, बट इट इज, दिस इज हाउ इट इज। व्हेन यू हैव दैट क्लियर ओपन हार्टेड फ्री फ्लोइंग एनर्जी विद अ पर्सन, यू रियली डोंट नीड टू मच ऑफ टाइम। वो कंप्लीटनेस फील करने के लिए कुछ क्षणों की इनफ बात होती है। तुम दिल से एक दूसरे की बात सुन लो, वो कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश हो गया। इसलिए मन के ऊपर का काबू बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो उसके साथ कराना चाहो, आप वो अगर करा सको ना तो बहुत लाभ होगा। हम क्या करते हैं ना, फिजिकली कहीं और है, मन कुछ और कर रहा है, वो कंप्लीटनेस का एक्सपीरियंस करते नहीं। Am I correct? ये बात। अच्छा, आज ना मैं सचमुच बहुत सुंदर सुंदर बहुत पावरफुल टॉपिक्स को मैंने सब सिर्फ स्पर्श किया है, टच किया है। आई वुड लाइक टू गो डीपर इनटू दैट। हम कभी साथ में जब बैठेंगे थोड़ा टाइम लेकर, तो हर सब्जेक्ट को हम खोल के समझेंगे और ज्यादा डिटेल। व्हाई डोंट यू ऑल ऑर्गेनाइज अ कोर्स, आप सब लोग मिलकर 5 दिन का एक सेशन ऑर्गेनाइज करिए। I will come for you. जब बुद्धि ने डिसाइड कर लिया और बाकी ऑप्शंस बंद कर दिए, तो मन वो विकल्प वापस क्यों देता है? जब डिसीजन हमने ले लिया लॉन्ग टर्म कमिटमेंट, सब सोच के अच्छा बुरा, तो फिर ऑप्शन आने नहीं चाहिए। I'll tell you, uncultured mind होगा। I'm sorry. Point out to me. तो बार बार वही ऑप्शंस पैदा करके रखता है आपके सामने, कमिटमेंट्स करने के बावजूद भी। इसलिए कमिटमेंट का महत्व है कि Once again, a big topic I'm about to open. लेकिन मैं आज ये टॉपिक थोड़ा सा टच करके फिर आगे जाऊंगा, फिर इंटरव्यू वाइंड अप करेंगे। आप जीवन को देखेंगे ना, ज्यादातर काम हम सुख पाने के लिए कर रहे हैं, है कि नहीं सर? ज्यादातर, चलो कभी कभी कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो हम कहते हैं मुझे ये करना है, सुख को थोड़ी देर कॉम्प्रोमाइज कर लो, कोई बात नहीं। बट मेजॉरिटी ऑफ द वर्क इज फॉर बीइंग हैप्पी। अच्छा, तुम अपनी तरफ से जीवन में किसी भी कार्य में 3 साधनों का इस्तेमाल करो। I know I'm opening a Pandora box here. Once again, उसको लेके questions आएंगे आपको, and it's very natural process. But बस आप इतना सुन के आज छोड़ देंगे उसको। 3 साधनों का इस्तेमाल कर रहे हैं अगर आप अपने जीवन को देख लें। Number one, अपना time दे रहे हैं। Yes. Number two, very very valuable, अपनी energy डाल रहे हैं उस कार्य में। Yes. And the third, the most important, अपना मन दे रहे हैं। माइंड इंटेलिजेंस मेमोरी ईगो वाला बाण दे रहे हैं उसको। क्या क्या? टाइम, एनर्जी, माइंड। लुक एट द एक्स्ट्राऑर्डिनरीली वैल्यूएबल दीज 3 इंस्ट्रूमेंट्स आर। अच्छा, आप जीवन के किसी भी कार्य से सुख पाना चाहते हो और उसके लिए टाइम एनर्जी माइंड इस्तेमाल कर रहे हो,
और कभी कभी ये देखते ही नहीं हम कि टाइम एनर्जी माइंड दे रहा हूं इस कार्य में, सामने क्या मिल रहा है मुझे, जस्ट देते जाते हैं। हम इसको एक्सप्लोर करेंगे व्हेन वी सिट टुगेदर। आप ये देखेंगे ना, आप बाहर की दुनिया से अगर सुख चाह रहे हो, व्यक्तियों से, वस्तुओं से और परिस्थितियों से, बाहर की दुनिया इन तीन चीजों से बनी है, क्या क्या? व्यक्ति, वस्तु, परिस्थिति से जब तुम सुख चाहते हो, एक पिक्यूलियरिटी देखना उसकी। जब तक कोई वस्तु हाथ में नहीं आई थी, कोई व्यक्ति हाथ में नहीं आया था, कोई परिस्थिति निर्माण नहीं हुई थी जैसे तुम चाहते हो, तब तक उसके अंदर सुख नजर आया तुम्हें। As soon as you possessed it, as soon as you got your hands on them, सुख गायब हो गया। वो है कि नहीं सच्ची बताओ? मैं रॉन्ग नहीं कह रहा उसको कि ये गलत कर रहे हो, दैट्स नॉट द पॉइंट, लेकिन सुख का जो स्रोत है, सुख का जो सोर्स है, वो तुम्हारे अंदर पड़ा हुआ है। तुम्हें अंदर मन को ले जाके उसको ढूंढना पड़ेगा। तुम बाहर की तरफ लेके उसको ढूंढने निकलते हो, मिलेगा कभी नहीं, क्योंकि वहां है ही नहीं। इट इज लाइक सर्चिंग फॉर ए ब्लैक कैट इन ए डार्क रूम विच इज नॉट देयर, हाउ विल यू फाइंड इट? तुम अभी तक के जीवन को देख लेना। तुमने वस्तुएं इकट्ठा की, लोग इकट्ठा कर लिए, तुम जैसे चाहते थे वैसे परिस्थितियां निर्माण कर ली तुमने, लेकिन आनंद मिला है क्या? तुम देखोगे जब तक वो नहीं मिला था तब तक तड़पे, जैसे ही मिला कंप्लीटली चाम गायब हो गया उसमें से। इसलिए मिराज, सामने पानी नजर आया तुम्हें क्लियरली, चलते चलते वहां उस पॉइंट पर पहुंचे, पानी हमेशा आगे गया। Because of this nature of this outer world, उसको माया भी कहते हैं। सुना है ना? माया क्यों कहते हैं? It just keeps promising you, never delivers. तुम कितना भी टाइम, कितना भी एनर्जी, कितना भी माइंड अपनी तरफ से डाल दोगे, वहां पर खराबी ही होगी। तुम्हारा टाइम बर्बाद हो रहा है, तुम्हारा एनर्जी डिप्लीट हो रहा है, तुम्हारा माइंड कॉन्टामिनेट हो रहा है। सुन रहे हो? आई नो थोड़ा सा नेगेटिव जैसा एटमॉस्फेयर हो गया, बट आई टेल यू, यू विल हैव टू सुनर और लेटर यू विल हैव टू अंडरस्टैंड दिस फिनोमेनन ऑफ लाइफ। आउटर वर्ल्ड मिलेगा कुछ भी नहीं, कितना भी कर लो उसके लिए। अंदर लेके जाओ अपने मन को, खजाना पड़ा हुआ है अंदर। कभी बैठेंगे तो उस अंदर के खजाने को ट्रिगर कर लेंगे। पक्का करें भजन। एक सॉन्ग इसका थोड़ा सा शार्प करो, बेस कम करो और ट्रेबल बढ़ा दो। तानपुरा है क्या? बहुत सुंदर गाना है, मैं मेरे गुरुजी के लिए गाता हूं, सुनेंगे?
एक दिन आप ही हमको मिल जाएंगे, फूल ही फूल राहों में खिल जाएंगे। मैंने सोचा न था एक दिन जिंदगी इतनी होगी हसी, झूमेगा आसमां गाएगी ये जमी। मैंने सोचा न था एक दिन आप यूं हमको मिल जाएंगे, फूल ही फूल राहों में खिल जाएंगे। मैंने सोचा न था दिल की डाली पे कलियां सिखने लगी, जब निगाहें निगाहों से मिलने लगी। दिल की डाली पे कलियां सिखने लगी, जब निगाहें निगाहों से मिलने लगी। एक दिन इस तरह होश खो जाएंगे, पास बैठे तो मदहोश हो जाएंगे। मैंने सोचा न था एक दिन जिंदगी इतनी होगी हसी, झूमेगा आसमां गाएगी ये जमीन। मैंने सोचा न था जगमगाती हुई जागती रात है या सितारों की बारात है। जगमगाती हुई जागती रात है या सितारों की बारात। एक दिन दिल की राहों में अपने लिए जल उठेंगे मोहब्बत के इतने दिए। मैंने सोचा न था एक दिन जिंदगी इतनी होगी हसी, झूमेगा आसमां गाएगी ये जमीन। मैंने सोचा न था मैंने सोचा न था मैंने सोचा Guruji, on behalf of EO Indore, I would like to thank you for enlightening us with your wisdom, and we look forward to doing Sudarshan Kriya, especially with you, very soon. I would like to invite Praveen Bhaiya and Abhishek to give a small token of appreciation to Guruji for Art of Living Foundation from you, Indore. Appreciate this group.
kind of focused attention that I got from here. It's very rare. And jis tarah ke questions aa rahe the, I would have really liked to go deeper and deeper into the truths of life. Just for time ki wajah se main thoda sa rook raha hoon. But I really want to appreciate ki pehle hi session mein is tarah ke jo questions aa rahe the, I feel seekers baithe hain. Bahut bahut thanks. Guruji, can we have a group photograph? Please, please. Can we all?